दोस्तों आज इंडिया का सबसे बेस्ट सिंगर से मैं आज आपको मिलवाने वाला हूँ। ने मन चिपके चिपके सारी दुनिया हम। वाह भोसड़ी के वाह, तेरे जैसा सिंगर आज तक दुनिया में देखा ही नहीं है, साला पैदा ही नहीं हुआ है। वाह क्या सुर दिया भगवान ने तेरे को। हमने घर छोड़ा है। हाँ बेटा, लगता है तुम गू खा के ही मानोगे। तुमसे मिलने को दिल कर। बेटा अगर ये तेरा गाना किसी भी बॉलीवुड सिंगर ने सुन लिया ना तो भोसड़ी के वो फांसी लगा के पहले ही मर जाएगा। दोस्तों इसके सुर पे मत जाओ, इसकी फीलिंग पे जाओ। लोंडा किस फीलिंग से ये गाना गा रहा है।